Welcome students, in the second video of practical number 5C, that is creating the JSP application to demonstrate the use of JSTL. पहली बात लास्ट वीडियो में बताया था मैंने कि JSTL होता क्या है और कोर टैक्स के दो तीन एग्जाम्पल हम लोगों ने ट्राई किए थे और अभी यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा एडवांस प्रोग्राम बनाएंगे वेर वी विल बी इंटरेस्टेड इन इम्प्लीमेंटिंग द SQL टैग्स ऑफ अवर JSTL विच इज हेल्पिंग अस टू गो फॉर इंसर्टिंग as well as displaying the record from our given database, which is nothing but our BSID database. Sir, database kaise banaya tha, table kaise banaya tha, record kaise banaya tha, simply practical 1C ka video dekho, usme sabhi steps hai. To mere paas ek database hai, uska naam BSCIT hai, ek table hai, uska naam employee hai, jiske andar bahut sare column hai, par itna main bada banate baithunga, abhi chota sa banaya hua hai, where I am just accepting the employee number, employee name and employee salary and putting all these values as a record inside this table. Now I would like to work with the SQL, MySQL. So definitely what is needed, a jar file of JSTL and a jar file of MySQL need to be added. Already apna jar file MySQL JSTL ka added hai, to jar file MySQL ka add karna bhulna mat. Aapke version ke hisab se aap decide karo kaun sa jar file aapko lagne wala. Chalo yahan tak to karke ho gaya. The next part which we are interested in doing, we are interested in developing the various pages. थोड़ा टाइम सेव करना है वीडियो का, इसके मैंने पेजेस सब बनाकर रखे हैं, हम लोग वन बाय वन पेजेस को समझेंगे. सबसे पहला पेज मैंने यहाँ पे बनाकर रखा है, इट इज कॉल्ड एज index.jsp. क्या पर्पज है मेरा index.jsp का? सबसे पहली बार जार फाइल ऐड करना भूलो मत. वेब पेजेस में गया, मैं जेएसपी में गया और यहाँ पे एक पेज बनाया, दैट इज इंडेक्स. सो आई क्रिएटेड द index.jsp ना. आई एम जस्ट रिमूविंग एंटायर कंटेंट्स एंड पुटिंग द न्यू कंटेंट क्रिएटेड बाय मी. So what has been done in this particular index.jsp? A very simple contents are created by me. I had just created two hyperlink and one h1, that is choosing the option. And if the user clicks on insert record, it will be jumping to the insert.jsp. And when the user clicks on display record, it will be jumping to the display data. चलो display का part complete करते हैं पहले. तो मुझे क्या चाहिए अभी? Display record करना है. मतलब जो जो records है मेरे table के अंदर, एम्प्लॉय टेबल के अंदर, उनका एम्प्लॉय नंबर, उनका एम्प्लॉय नेम, उनका एम्प्लॉय सैलरी मुझे डिस्प्ले करना है, बट बाय यूजिंग द JSTL SQL टैग. सो लेट्स कॉन्सेंट्रेट हाउ वी कैन डू इट. तो पहले मैंने एक वेब पेज बना दिया, न्यू बना दिया, JSP क्रिएट किया और यहां पे लिख दिया मैंने अपना पेज का नाम. क्या रखना है मुझे? डिस्प्ले डेटा डॉट JSP. सो द फाइल नेम क्रिएटेड बाय मी एट डिस्प्ले डेटा एंड दिस इज माय JSP पेज. Now, what are the content which I need to add it inside my display data? It's been quite an easy program as such. Just focus what is needed to be done in this particular program. So, mera ye ho gaya display data. Samjha deta hu maine kya kya kiya isme. Pehle maine page import karke IO package ko import kiya, util package ko import kiya, SQL package ko import kiya. Fir JSTL ka core tags bhi le liya aur JSTL ka SQL tags bhi le liya. कोर टैग्स को प्रेफिक्स दे दिया सी. सर कोर टैग क्या होता है, JSTL क्या होता है, लास्ट वीडियो देखो प्रैक्टिकल 5C का, आपको वापस एक बार इंफॉर्मेशन मिलेगा JSTL होता क्या है. देन वी आर यूजिंग द टाइटल लाइक सेलेक्ट ऑपरेशन. फिर यहां पे SQL टैग्स में सेट डेटा सोर्स में हम लोग स्पेसिफाई कर दिया वेरिएबल का नाम, DB सोर्स, ड्राइवर में MySQL का ड्राइवर डाल दिया और URL में हम लोगों ने अपना BSCIT डेटाबेस जो बनाया था उस डेटाबेस का नाम डाल दिया और साथ में यूजर नेम मेरा MySQL का रूट है, आपका जो नाम रहेगा आप डिसाइड करो, पासवर्ड मेरा रूट है, आपका जो नाम रहेगा आप डिसाइड करो. फिर क्वेरी में स्पेसिफाई कर दिया कि डेटा सोर्स क्वेरी के लिए रहेगा DB सोर्स, मतलब ये वाला कनेक्शन. और क्वेरी लिख दिया मैंने सेलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम एम्प्लॉय, बट आई वुड लाइक टू डिस्प्ले ओनली फ्यू कॉलम, सो आई एम जस्ट इंटरेस्टेड इन स्पेसिफाइंग द कॉलम नीड टू बी डिस्प्लेड एज सेलेक्ट एम्प्लॉय नंबर कॉमा एम्प्लॉय नेम कॉमा सैलरी फ्रॉम द टेबल कॉल्ड एज एम्प्लॉय. फिर फॉर्म टैग ले लिया, यहाँ पे मैंने टेबल टैग ले लिया है, कैप्शन डाल दिया एम्प्लॉय लिस्ट करके, टेबल समझो HTML का. फिर एक रो बनाया, उसमें टेबल का हेडिंग डाल दिया एम्प्लॉय ID, एम्प्लॉय नेम, एम्प्लॉय सैलरी. फिर फॉर ईच लूप लिया, जहां पे हम लोग रिजल्ट जो आ रहे हैं, ये वायर रिजल्ट है आपका, मतलब ये क्वेरी का रिजल्ट कहाँ पे जाएगा, रिजल्ट में जाएगा. तो रिजल्ट के अंदर का रोज में से हर एक रो निकालो और हर एक रो के अंदर का एम्प्लॉय नंबर, एम्प्लॉय नेम, एम्प्लॉय सैलरी डिस्प्ले करते जाओ. और लास्ट में एक एंकर टैग डाल दिया मैंने, कौन सा रहेगा भाई, index.jsp. सो व्हेन यू गिव अ क्लिक ऑन गो टू होम,
इट विल अगेन जंप टूवर्ड्स व्हाट योर इंडेक्स डॉट जेएसपी। चलो यार ट्राई करके देखेंगे, तो मैं इंडेक्स डॉट जेएसपी के ऊपर रन कर लेता हूं और देखते हैं अपना डिस्प्ले डेटा बराबर से काम करता है कि नहीं काम करता। सो आई रन दिस पर्टिकुलर पेज एंड नाउ इट विल बी शोइंग मी आवर इंडेक्स डॉट एचटीएमएल विच गिव्स मी टू ऑप्शन, इंसर्ट रिकॉर्ड एंड डिस्प्ले रिकॉर्ड। इंसर्ट रिकॉर्ड का काम अभी तो करना बाकी है, सो आई एम गिविंग द क्लिक ऑन व्हाट इज डिस्प्ले रिकॉर्ड एंड यू विल फाइंड अ टेबल विद अ कैप्शन एज एम्प्लॉई लिस्ट विद द एम्प्लॉई आईडी, एम्प्लॉई नेम, एम्प्लॉईज, salary and all the record which are present inside my employee table. So this is a task which has been done by us with the help of the JSTL, not by our regular database. And you will find it has been quite easier comparing to your earlier way of writing the database. Really very sorry. Let's move ahead with the second part where we are interested in going for inserting the record. Just wait a minute, I will just have water, then we will again start the video. Okay class, so let's will go for now completing the part of the insertion of the record. So I'm creating two JSP pages over here. One will be accepting the employee information and second will be adding those values as a record inside a table. So let us try to work out with this. So I am interested in creating insert.jsp. So creating the new JSP page, ye JSP page ka main साधा ही पार्ट है, बिल्कुल भी डिफिकल्ट पार्ट नहीं है। यहाँ पे मैं एक छोटा सा फॉर्म बनाया हुआ है, कुछ बहुत बड़ा तीर नहीं मारा हुआ है उसके अंदर, एक सिंपल एक एचटीएमएल का फॉर्म बनाया हुआ है। कोर टैक्स थोड़ा सा लिया हुआ है, नहीं लिया तो भी चलता था बिकॉज ये सादा एचटीएमएल का फॉर्म है। यहाँ पे अगर आपने एचटीएमएल पेज बनाया तो भी चल जाएगा रे बाबा, बट बनाते बनाते मैं जेएसओ बना दिया था। तो यू कैन फाइंड अ टैग लाइब्रेरी, कोर टैग लाइब्रेरी इज बीन टेकन बट नॉट यूज्ड एनीवेयर ओवर हियर। A small table has been used, a form has been created. When a user clicks on a submit, it will be going to jump toward the JSP page named as insertdata.jsp. And this form will be accepting the employee's ID. It will be accepting the employee's name. It will be accepting the employee's salary. And a submit button is there as well as what here, a reset button is been present. देखते हो जैसे ये कैसा दिखता है ये पेज, तो मैं एक बार रन करना चाहता हूं, तो आई जस्ट राइट क्लिक एंड सेलेक्ट रन फाइल। यू विल फाइंड इट विल बी जस्ट डिस्प्लेइंग अ नॉर्मल टेबल वेयर गो टू होम इज आल्सो अवेलेबल, सो यू कैन गो टू होम और यू कैन गो टू इंसर्ट रिकॉर्ड। हियर यू आर पुटिंग द वैल्यूज, मे बी आई एम प्रोवाइडिंग 78, द एम्प्लॉय नेम इज नमिता एंड द सैलरी इज समथिंग। आई गिव अ क्लिक ऑन सबमिट, यू नो दैट इट विल बी रिडायरेक्टेड टुवर्ड द इंसर्ट डेटा डॉट जेएसपी which is still not present. So I need to now create the insert data.jsp. So how can I create? Abhi ye JSP page mein kuch bhi JSTL tag use nahi kiya, ye HTML hi hai plainly. So main yahan pe right click kar diya, new mein kar diya aur yahan pe JSP le liya. Here I am trying to create a page by saying insert data dot, sorry not dot, insert data. So, insert data page has been created. Let's concentrate what is needed. आपको ये पेज में करना क्या है, आपको ये पेज में रिकॉर्ड को एड करना है, तो आपको SQL टैग लगने वाले, पैकेजेस लगने वाले, कोर टैग आउटपुट डिस्प्ले करने के लिए चाहिए, SQL टैग चाहिए बिकॉज वी आर यूजिंग व्हाट हियर इंसर्शन ऑफ रिकॉर्ड। फिर यहां पे सेट डेटा सोर्स में वही वापस आ गया, ड्राइवर आ गया, URL मेंशन किया, फिर यूजर नेम मेंशन किया, फिर पासवर्ड मेंशन किया। ये चेंज हो सकता है, व्हाट इज बीन चेंज, आपका यूआरएल शायद चेंज हो सकता है बिकॉज आपका डेटाबेस का नाम बीएसआईटी रहेगा नहीं रहेगा मुझे मालूम नहीं। सो डिपेंडिंग ऑन योर डेटाबेस नेम द थिंग्स विल गेट चेंज, डिपेंडिंग ऑन योर पासवर्ड द पासवर्ड विल गेट चेंज। फिर अपडेट करके एसक्यूएल का टास्क डाल दिया जहां पर रिजल्ट आएगा रिजल्ट में, और क्वेरी लिख दिया इंसर्ट इनटू एम्प्लॉय, तीन कॉलम है मेरे, कौन से कॉलम थे एक बार देख लेंगे। अपने कॉलम थे एम्प्लॉय नंबर, एम्प्लॉय नेम एंड सैलरी, बाकी सब कॉलम भी है पर मैंने वैल्यू एक्सेप्ट नहीं किया तो मैं इंसर्ट नहीं कर रहा हूं। सो आई एम इंसर्टिंग ओनली फॉर अ स्पेसिफिक फील्ड्स एंड देन पहला क्वेश्चन मार्क में मुझे क्या चाहिए था, ईआईडी चाहिए था, सेकंड क्वेश्चन मार्क में क्या चाहिए था, ई नेम चाहिए था, थर्ड में क्या चाहिए था, सैलरी चाहिए था। तो सर ये ईआईडी आ गया, यहाँ पे ईएनओ लिखा, बाबलो बेबी लोग, ये ईआईडी ये आपका एचटीएमएल फॉर्म का इनपुट टाइप नंबर का नेम है।
सो अगर यहां पे आपने T1 लिखा तो आपको यहां पे भी T1 लिखना पड़ेगा। ओके अगर आपको ये परम क्या होता है याद नहीं है तो एक्सप्रेशन लैंग्वेज का वीडियो है 5B, वो आप एक देख लो तो आपको ये समझ में आएगा हम लोग परम कैसे यूज कर रहे हैं। वंस दैट इज बीन कंप्लीटेड देन वी आर डिस्प्लेइंग द मैसेज एज रिकॉर्डेड एडिट सक्सेसफुली एज वेल एज गो होम टू गो टूवर्ड्स व्हाट वी कैन से अगेन अवर index.jsp. So now JSP page has been created. Now I am interested in executing the program. So let's start with the index.jsp. I run the file. Here it will be showing me, do you like to go for insert or delete display? I just say insert. It asked me the employee ID. I had given employee ID 74. The name Namita. Namita sorry has been given. Khush ho jao. Save में क्लिक कर दिया, रिकॉर्ड एडिट सक्सेसफुली, एड गिवन ए क्लिक ऑन गो होम, डिस्प्ले रिकॉर्ड, लेट्स सी नमिता रिकॉर्ड द एडिट ऑर नॉट, यस, द रिकॉर्ड इज आल्सो बीन एडेड, हियर आर नॉट इंप्लीमेंटेड इन द वैलिडेशन, अगर एक्सेप्शन आ गया, एम्प्लॉय आईडी सेम होगा तो एक्सेप्शन आएगा, तो थोड़ा सा एडवांस में बहुत टाइम चला जाएगा, बट दिस मच इज मोर देन सफिशियंट, आगे का रिसर्च आप कर सकते हो, और अगर आगे पढ़ना भी है मेरे साथ में तो डेफिनेटली यू कैन कम डाउन, यू कैन पिंग मी फॉर द सेम। So thanks a lot, student, for watching this video and please stay tuned with us. Please subscribe the channel.